शहर कांग्रेस कमेटी ने आज प्रदर्शन करते हुए पंचायत मंत्री प्रहलाद पटेल का पुतला फूंक दिया। इस दौरान कार्यकर्ताओं ने पटेल से इस्तीफा दिए जाने की मांग भी की। मध्य प्रदेश सरकार के पंचायत मंत्री प्रहलाद पटेल द्वारा जनता को भिखारी कहे जाने वाले बयान पर पूरे प्रदेश में राजनीति गर्मा गई है। कांग्रेस भी इस मुद्दे को लेकर प्रदेश भर में आंदोलन कर रही है। इसी के चलते आज शहर में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन करते हुए चामुंडा माता चौराहे पर पंचायत मंत्री प्रहलाद पटेल का पुतला जला दिया। उनके खिलाफ जमकर नारेबाजी करते हुए विरोध प्रदर्शन किया। इसके लिए उन्हें जनता से सार्वजनिक रूप से माफी मांगते हुए इस्तीफा देना चाहिए। इस दौरान शहर कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष मुकेश भाटी एवं नेता प्रतिपक्ष रवि राय सहित बड़ी संख्या में कांग्रेस कार्यकर्ता मौजूद रहे। मंत्री प्रहलाद पटेल ने जिस प्रकार से इस प्रदेश की जनता का अपमान करने का काम किया है, मध्य प्रदेश के ऊर्जावान नेता आदरणीय जीतू पटवारी जी के नेतृत्व में क्रमबद्ध आंदोलन निरंतर चलते रहेंगे। जब तक प्रहलाद पटेल इस्तीफा नहीं देता, जब तक कांग्रेस पार्टी निरंतर आंदोलन करती रहेगी। ये भारतीय जनता पार्टी का मध्य प्रदेश का एक मंत्री है जो संवैधानिक पद पर बैठा हुआ है और इस प्रकार की बातें जो अधिकतर कई बार जनता के दरवाजे पर जा कर के वोट मांग चुका है, कई बार इलेक्शन जीत चुका है, आज उसको इस उम्र के दराज के पड़ाव के आधार में है वो ये नागरिकों के बारे में ये कह रहा है कि जनता ये भिखारी हो गई है जो बार बार मुझसे भीख मांगने आती है। अगर कोई अपना आवेदन देता है, कोई विकास कार्य के लिए आवेदन देता है, कोई राशन कार्ड के लिए आवेदन देता है, जो उसका अधिकार है, वो जनता का काम करना ही सरकार की मुख्य जवाबदारी है। राज्य की सरकार का काम ही है कि वे अपने प्रत्येक नागरिकों को वे सारी सुविधा उपलब्ध कराए जो कि उसके मूलभूत अधिकार में आती है। अगर जनता किसी प्रकार की बात करे, अगर उसको आवेदन दे, तो वो इस प्रकार का सार्वजनिक मंच से बोलता है कि जनता भिखारी हो गई है, ये टोकने भर के मेरे को आवेदन दे रही है। तो जब आप पद पे हो इसलिए आपको आवेदन दे रही है। मेरा ऐसा मानना है कि अगली बार ये मौका आपको नहीं मिलेगा। जिस जनता को, इस 7 करोड़ की जनता को आप भिखारी कह रहे हो, इस मध्य प्रदेश की जनता का आप अपमान कर रहे हो, तो निश्चित रूप से कांग्रेस पार्टी जीतू पटवारी जी के नेतृत्व में, मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष के नेतृत्व में पूरी कांग्रेस लगातार आंदोलन करेगी। आज उसका पुतला जलाया है। लगातार आंदोलन के माध्यम से मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री से हम लोग मांग कर रहे हैं कि उसे हटाए, मंत्री पद से इस्तीफा दे और वो सार्वजनिक नाक रगड़ के जनता के सामने नतमस्तक होकर के माफी मांगे। जय कांग्रेस।